बोले। मेरा नाम शामसुद्दीन है। क्या हुआ था, आपको कैसे पता चला? मैं तो ऐसा है, बेंगलुरु से हावड़ा जाने वाला है। हावड़ा जाने वाला आसाम जाता है। और बेंगलुरु से मैं बेंगलुरु गाड़ी के उठने का आग में 4 दिन आग में मैं रिजर्वेशन चाहिए, और रिजर्वेशन नहीं मिला है। नहीं मिलेगा तो मैं जनरल में टिकट कर दिया, जनरल में उठा। उठने के बाद में जो एक्सीडेंट हुआ, वो थोड़ा आग में आने से कैसे गाड़ी चल रही हो मालूम नहीं, क्यों गाड़ी का ऐसा भीड़ है, जनरल का ऐसा भीड़ है। और मैं थोड़ा आवाज़ सुनना है, ठंग करके आवाज़ सुनना है। आवाज़ सुनने के बाद गाड़ी पलटी हुआ। वो आदमी लोग बोला है बचाओ बचाओ बचाओ। हाँ, बाद में 10 मिनट अंदर का है, वो ट्रेन का अंदर बहुत गर्मी होता है। और मेरा बीबी भी हाथ टूट गया, मेरा पेड़ भी टूट गया। वो कैसे ट्रेन के निकल गया वो भगवान सारा कोई मालूम नहीं होता है।